हेलो दोस्तों, मंथली एसएससी में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे एसएससी सीरियल 2017 के 12 अगस्त शिफ्ट 2 के क्वेश्चन देखेंगे। और आज इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन रिपीटेड है। और मेरा जो भी इसका दिया गया है एग्ज़ाम रिपीट हो रहा है। क्वेश्चन जो भी आप नहीं देखे हैं पिछले बार वीडियो, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके उस वीडियो को पहले देख लें। उसके बाद इसमें भी आपका अच्छे से कवर हो जाएगा। आने वाले एग्जाम में जीके का क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। चलिए चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। क्या बोल रहा है, ये अरुंधति रॉय द्वारा बुक लिखा गया है। इससे पूछा गया कि द मिनिस्ट्री ऑफ अटमोस्ट हैप्पीनेस ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो अरुंधति रॉय द्वारा लिखा गया है। तो मैंने पिछले वीडियो जो बनाया है उसमें बुक और अथर का नाम दिया गया है, तो अगर आप नहीं देखे हैं तो उसको देख लीजिए। उसमें मैक्सिमम पार्ट हम रिसेंटली जो भी बुक लिखा गया है उसका अथर और बुक का नाम दिया गया है। अभी तक नहीं देखे हैं तो उसको देख लीजिए और आगे चलते हैं। इसका पूछा है कि पहला गवर्नर जनरल जो स्वतंत्र भारत में कौन था, तो वो है सी रंगगोपालचारी। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, रिपीटेड है। तो ये पहले पूछा हुआ है क्वेश्चन सीरियल में। हु इज द, और तीसरा क्वेश्चन चलते हैं, हु इज द फर्स्ट फीमेल रूलर ऑफ इंडिया। यानी कि रजिया सुल्तान जो है फीमेल जो शासक, पहले शासक जो थी वो रजिया सुल्तान थी। और ये क्वेश्चन है अगला है कि हाउ मेनी स्टेट शेयर नेपाल बाउंड्री। कितने नेपाल के बाउंड्री को टच कर रहे हैं, तो 5 का ये स्टेट जो है इंडिया के टच करते हैं। और नहीं, इसको आप लोग देख लीजिएगा एक बार कौन कौन टच करते हैं। अगला क्वेश्चन चलते हैं, व्हाट इज द स्टडी ऑफ फंगस। फंगस के स्टडी को क्या कहते हैं, माइकोलॉजी कहते हैं, माइकोलॉजी। ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, आप लोग पिछले साल 2016 में पूछा हुआ है क्वेश्चन। और आगे चलते हैं, क्वेश्चन रिलेटेड टू साइंटिस्ट के विषय में पूछा है, किसी साइंटिस्ट के विषय में पूछा है ये। और इसका ऑप्शन नहीं मिल पाया है, इसलिए आप लोग देख लीजिएगा। आगे चलते हैं, हु रिसीव्ड अर्जुन अवार्ड 2016 इन रेसलिंग। रेसलिंग में कौन मिला है अर्जुन अवार्ड 2016 में, तो ये मिला है विनेश फोगाट। विनेश फोगाट को मिला है रेसलिंग में। और आगे है, हु इन्वेंटेड पोलियो इंजेक्शन। कौन पोलियो के इंजेक्शन को इन्वेंटेड किए हैं, कौन खोज किए हैं, तो इनका नाम है जोनस एडवर्ड साल्क। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, द 7th कंट्री विच हैज, मतलब 7वां देश कौन ऐड किया गया है से यानी कि इस जो साउथ एशिया कंट्री में कौन सा 5वां देश को ऐड किया गया, 7वां देश को ऐड किया गया है, तो वो है म्यांमार। आगे है कि दोस्तों, आगे है कंटीजेंसी फंड मॉनिटर रिलेटेड क्वेश्चन आया था, तो इसका हम बता देते हैं डिस्क्रिप्शन कि सरकार के कुछ जरूरी या अप्रत्यक्ष जो खर्च होते हैं को पूरा करने के लिए आकस्मिकता फंड को एक अमाही खाते के रूप में बनाया गया है। यह अनुच्छेद 267 ए के तहत स्थापित है। ये जो है कि जो इमरजेंसी में कैसे फंड को निकाला जाएगा, कैसे सरकार के इमरजेंसी लग जाने पर ये किया जाएगा, उसके बारे में ये बताया गया है। तो आगे क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दोस्तों, एसआई यूनिट से भी मैंने वीडियो एक बना रखा है, अभी तक आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए। अगर एग्ज़ाम आपका आने वाले दिनों में है तो एक बार देख लीजिए, क्योंकि एसआई यूनिट से एक निश्चित रूप से क्वेश्चन आ रहा है। तो इसमें एसआई यूनिट ऑफ हीट क्या होगा, इसका जूल होगा। आगे चलते हैं, व्हेन ए बॉल इज थ्रो वर्टिकली अपवर्ड व्हाट रिमेन्स कांस्टेंट। तो ये पूछा है दोस्तों कि ऊपर की तरफ बॉल जो फेंकते हैं तो उसमें क्या ये होता है, कांस्टेंट होता है, तो ये एनर्जी ऑफ द सिस्टम। आगे है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन रिलेटेड टू कर्ड, मतलब दही के विषय में पूछा हुआ है। और दही में क्या पाया जाता है, लैक्टिक एसिड पाया जाता है। तो
ये इलेक्ट्रिक एसिड के विषय में कल भी आया था क्वेश्चन, तो आप लोग एक बार उसको देख लीजिएगा। और एक ये 25 जुलाई 2017 में आया हुआ ये न्यूज का क्वेश्चन दिया गया है, करंट अफेयर से है। PMVVY यानी प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना है, जो ये पूछा गया है किसके लिए है, प्रोवाइड किया गया फंड को। तो ये सीनियर सिटीजन जो 60 मिनिमम 60 वर्ष से जिनका एज है उनके लिए ये प्रोवाइड किया गया है। इसमें इसमें जो है कि पैसा 60 साल में दिया जाता है, और जो पैसा ये देंगे गवर्नमेंट को जमा करेंगे, उससे 10 साल बाद इनको अच्छा खासा इंटरेस्ट दिया जाएगा। तो आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन बोल रहा है, एक क्वेश्चन रिलेटेड टू क्लासिकल डांसर के क्वेश्चन रिलेटेड आया हुआ है। तो क्लासिकल डांसर जो है स्टेट का देख लीजिएगा कौन कौन क्लासिकल है, उस संबंध भी पूछ रहा है क्वेश्चन। और आगे चलते हैं। व्हाट इज द टर्निंग ऑफ कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, मतलब कि CAG होते हैं, ये कितने साल के ये होते हैं, तो 6 साल का इनका कार्यकाल होता है। और इनको कौन करते हैं, तो हमारे राष्ट्रपति देश के इनको चुनते हैं। तो आगे चलते हैं। कंप्यूटर वर्क ऑन विच नंबर सिस्टम, तो ये तो आया हुआ क्वेश्चन है, बाइनरी सिस्टम से कंप्यूटर वर्क करता है। आगे है मैच द फॉलोइंग टर्म विथ स्पोर्ट्स नेम, ये क्वेश्चन एक रह ही रहा है एग्जाम में, और इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा कि कौन से गेम में क्या मतलब कि सिंबल या क्या मतलब कि वो लैंग्वेज यूज किया जाता है, वो इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है SSC के क्वेश्चन में। तो ये पूछा है नो बॉल नॉकआउट गोल, ये किस में यूज होता है, तो हम बता देते हैं। नो बॉल क्रिकेट में यूज होता है, नॉकआउट बास्केटबॉल में, और गोल फुटबॉल और हॉकी में यूज किया जाता है। और एक क्वेश्चन पूछा गया है टैक्स से रिलेटेड, तो आप लोग टैक्स को देख लीजिएगा और उसका बढ़िया से तैयारी कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले समय में जो भी एग्ज़ाम होगा उसके हम जानकारी रिलेटेड टू देते रहेंगे आपको, और इसमें अच्छे से डिस्कशन भी करेंगे। आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।